بسم الله الرحمن الرحيم يا وبينات من الهدى والفرقان
فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صل صل علی سیدنا و مولانا محمد و بارک و سلم علیک ناظرین محترم تمام دیکھنے والوں کو سننے والوں کو عالم اسلام میں تمام بسنے والوں کو آقا کریم علیہ السلام سے محبت کرنے والوں کو آقا کریم کی آل اور حضور کے اصحاب سے محبت کرنے والوں کو تمام دیکھنے والوں کو سننے والوں کو کوہ نور ٹی وی کی پوری ٹیم کی طرف سے ہم سب کی طرف سے ماہ رمضان کی بہت مبارکباد ہم پیش کرتے ہیں اللہ رب العزت کا بے پایا شکر ہے جس کی توفیق خاص اور احسان عظیم سے پروردگار عالم نے ہماری زندگی میں ایک مرتبہ پھر ہم سب کو رمضان کریم ان بابرکت گھڑیوں سے ان جو ہے وہ رحمتوں اور برکتوں سے معمور لمحات سے ہم سب کو سرفراز فرمایا ہے جس قدر اس کریم کی بارگاہ میں شکر ادا کیا جائے حقیقت میں وہ کم ہے کہ اس دور میں مالک کائنات نے ایک مرتبہ پھر ہمیں عبادات کا رخ اپنے جانب اور یہ محبتیں اور یہ عقیدتیں پیش کرنے کا موقع ہم سب کو میسر آیا ہے آپ لوگوں کا اور ہمارا ساتھ الحمدللہ کوہ نور ٹی وی کی سکرین پہ ایک عرصہ دراز سے ہے ہر سال سحر و افطار کی خوبصورت نشریات میں ہمارا آپ لوگوں سے جو ہے وہ ہماری ملاقات رہتی ہے ہمارا اور آپ کا ساتھ رہتا ہے آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ افطار کی ان مبارک ساعتوں میں ان گھڑیوں میں انشاءاللہ ہر روز کی طرح جس طرح پہلے بھی آپ لوگ دیکھتے ہیں سنتے ہیں ہمارے ساتھ سب سے پہلے تو اللہ رب العزت کے بابرکت کلام پاک سے جیسے آج آغاز ہوا انشاءاللہ انتہائے رمضان تک اسی طرح ہماری کوشش رہے گی اللہ کے پاک کلام سے افطار کی ان مبارک گھڑیوں کا باقاعدہ آغاز کیا جائے اور علم کی بات ہوگی گفتگو ہوگی اپنے علماء سے انشاءاللہ کچھ سیکھنے کا موقع ہم سب کو یقیناً ملتا رہتا ہے رمضان کریم کے حوالے سے انشاءاللہ اس پر بھی گفتگو رہے گی اور مدحت مصطفیٰ آقا کریم علیہ السلام کے ذکر سے بھی ہم اپنی بزم کو معطر اور منور کریں گے انشاءاللہ میں یہاں پر خراج تحسین پیش کرنا چاہوں گا سب سے پہلے ہمارے چیئرمین محترم جناب محمود اکرم انصاری صاحب اور جنید محمود انصاری صاحب آپ کو اسپیشلی آپ کی پوری فیملی کو آپ کی پوری ٹیم کو ہر سال انتہائی محبت اور عقیدت کے ساتھ احباب کے لیے دیکھنے والوں کے لیے سننے والوں کے لیے اس خوبصورت بزم کا اہتمام کیا جاتا ہے وہ سحر کے لمحات ہوں
या फिर इफ्तार की घड़ियाँ हों, कोशिश होती है कि हमारे जानिब से मोहब्बतों के पैगाम तमाम देखने वालों तक और सुनने वालों तक पहुँचने चाहिए। और आप सब लोग जानते हैं कोहिनूर टीवी ने इस दफ़ा भी अल्हम्दुलिल्लाह अपनी रिवायत को बरकरार रखते हुए ये रमज़ान के नशरियात को आप लोगों के लिए पेश किया है। माह मुहर्रम हो, माह रबीउल अव्वल हो, यहाँ तक के जिसको हम न्यू ईयर नाइट कहते हैं, नए साल का जो आगाज़ किया जाता है, उस वक्त में भी अल्हम्दुलिल्लाह ये खासा कोहिनूर टीवी को यकीनन ये एजाज़ हासिल है कि हम अल्लाह और उसके रसूल के ज़िक्र का सहारा लेते हुए अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ते हैं। हर इवेंट पर आका करीम के ज़िक्र किस बज़म को आप देखते रहते हैं। इल्म की रोशनी को फैलाने के लिए उलमा हमारे साथ प्रोग्राम का हिस्सा हुआ करते हैं। मैं अपने चेयरमैन साहब और जुनेद साहब पूरी टीम को मैं मुबारकबाद पेश करूंगा। अल्लाह करीम आपकी इस काविशों को अपनी अजीम और अपनी बुलंद बारगाह में कबूल फरमाए, और बिलखसूस हमारे मोहतरम महमूद अंसारी साहब, आपकी साहबजादी, आप लोग देखते रहते हैं कोहिनूर टीवी के इस प्लेटफॉर्म पर KBM फाउंडेशन के नाम से, जो एक इदारा आपके नाम से मंसूब किया गया है, जहाँ पर सैकड़ों की तादाद में अल्हम्दुलिल्लाह मुस्तहिक लोगों का इलाज मुफ्त किया जाता है। और स्पेशली शुगर के हवाले से आप लोग वीडियोस देखते रहते हैं, पैगामात हमारी स्क्रीन पे देखते रहते हैं। अल्लाह करीम हमारी उस बहन की कामिल बख्शिश और मगफरत फरमाए। हम दुआगो हैं परवरदिगार आलम अहले खाना को सब्र जमील और उस पर अजर अजीम अता फरमाए। रमज़ान करीम एक मरतबा फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हम सबको अता किया, और रहमतों की बारिशें का सिलसिला जारी व सारी है। शयातीन को जकड़ा जा चुका है, और अशर रहमत की इन मुबारक सातों में एक मरतबा फिर आप और हम सब हाजिर हैं। आप ये नशरियात अपने मेज़बान अबू बकर सुल्तानी के साथ हर साल देखते और सुनते हैं। इस साल फिर इंशाल्लाह एक मरतबा हमारा और आप लोगों का जो साथ है वो यकम रमज़ान से इंशाल्लाह इंतहाए रमज़ान तक रहेगा। अपने मेहमानों की जानिब बढ़ते हैं, और उससे कबल आप लोगों को ये बताते चलें कि ये अफ्तार की खसूसी नशरियात को पेश करने के लिए हमारे साथ जो तआवुन किया है 6B फूड्स के नाम से, आप लोग देखते रहते हैं सुनते रहते हैं, आपके तआवुन से माशाल्लाह हमारी इफ्तार की नशरियात आप लोगों तक पेश की जा रही है। एक अच्छा और मयारी फूड ये पेश करने की कोशिश करते रहते हैं, इनके तआवुन का बहुत शुक्रिया। और उसके साथ साथ हम अपने मेहमानों के जाने बढ़ते हैं। आज की पहली अफ्तार की इस नशरियात में एक मरतबा फिर ढेरों मुबारकबाद पेश करेंगे, और इस दुआ के साथ आगे बढ़ेंगे इस यकीन के साथ कि परवरदिगार आलम इस माह मुबारक का सदका बिलखसूस मुल्क पाकिस्तान पर अपना करम फरमाए, उशाकान मुस्तफ़ा पर अपना करम फरमाए, और जहाँ जहाँ अल्लाह और उसके रसूल का जिक्र करने वाले बसते हैं, पाकिस्तान है, पाकिस्तान से बाहर है, आउट ऑफ कंट्री में, अरब अमारात में, मालिक कायनात सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। अपने मेहमानों के जाने बढ़ते हैं। हमारी आज की इफ्तार की इस मुबारक घड़ियों में, आज की पहली नशरियात में, सबसे पहले हमारे बहुत मोहतरम नौजवान मुमताज़ मोहतरम खूबसूरत मजहबी स्कॉलर, अंदाज़ भी खूबसूरत है, आवाज़ भी खूबसूरत है, और बहुत अच्छे अंदाज़ में, बड़े मीठे अंदाज़ में आप अपनी बात को डिलीवर करते हैं। हमारी स्क्रीन पे आप इनको देखते रहते हैं, सुनते रहते हैं। आज रमज़ान करीम 2023 के इस रमज़ान में इफ्तार की पहली नशरियात में हमारे मेहमान बने हैं मोहतरम प्रोफेसर अहमद ताहिर साहब, हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप क़िबला? हुज़ूर आपको बहुत मुबारक हो। आपको भी बहुत मुबारक। जज़ाकल्लाह खैर, बहुत शुक्रिया आपका। इंशाल्लाह आपसे गुफ्तगू रहेगी हमारी आज के प्रोग्राम में। उसके साथ साथ ही नाज़रीन मोहतरम, हमारे आज की इफ्तार की इस नशरियात में हमारे मोहतरम मेहमान, आपसे भी आज के प्रोग्राम में इंशाल्लाह रमज़ान करीम के हवाले से भी गुफ्तगू रहेगी। हज़रत अल्लामा मोहम्मद हसन रज़ा साहब, आपको भी खुश आमदेद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप ठीक हैं क़िबला? रमज़ान करीम की मुबारकबाद आपको भी। जज़ाकल्लाह खैर, बहुत शुक्रिया आपकी भी तशरीफ़ आवरी का। उसके साथ साथ नाज़रीन मोहतरम, यकीनन आप लोग देखते रहते हैं सुनते रहते हैं, और कारी साहब से हमारा एक ऐसा ताल्लुक़ है कि हमारी भरपूर ये कोशिश होती है, वो सहर के लम्हात हों या इफ्तार के लम्हात हों, एक अरसा दराज से कारी साहब से भी ऐसा ताल्लुक़ है कि अल्लाह के पाक कलाम से हमारी नशरियात का जो बाकायदा आगाज़ होता है वह हमारे मोहतरम आपके भी हम सब के महबूब माशाल्लाह, जिस तरह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इनको खूबसूरत आवाज़ अता की है, लहन अता किया है, अंदाज अता किया है, बड़ी मोहब्बत और अकीदत के साथ बारगाह रबूबियत में ये हदिया कलाम पेश करते हैं मोहतरम कारी मोहम्मद अली कादरी साहब, आपको भी खुश आमदेद कर सब कहते हैं, और रमज़ान करीम की मुबारकबाद पेश करते हैं कर साहब। मुबारक आपको भी। जज़ाकल्लाह खैर। आपकी पूरी टीम को मुबारक।
बहुत शुक्रिया कारी साहब आपकी भी तशरीफ़ आवरी का। यकीनन चूँकि रमज़ान करीम है और रमज़ान करीम से जो कुरान की वाबस्तगी है वो एक बहुत बढ़ जाती है, तो उस हवाले से बहुत मसरूफियात कारी साहब की भी हैं और होती हैं, इंशाल्लाह रहेंगी भी। हम दुआगो हैं, हम आपके मशकूर हैं कारी साहब आप तशरीफ़ लाए, और इंशाल्लाह इस उम्मीद के साथ बल्कि हम कि जब जब हम आपको याद करेंगे इंशाल्लाह आप ज़रूर तशरीफ़ लेकर आएँगे। अल्लाह करीम आपको सलामत रखे। नाज़रीन मोहतरम, हर रोज़ इंशाल्लाह जिस तरह मुख्तलिफ मौजूआत पर बात होती है वो हुआ करेगी इंशाल्लाह, और आज चूँकि यकम रमज़ान है हम कोशिश करेंगे कि आज के दिन में इस्तकबाल रमज़ान पर सबसे पहले गुफ्तगू की जाए। आका करीम अलैहिस्सलाम का मामूल क्या हुआ करता था, रमज़ान करीम की आमद आमद है और रमज़ान करीम की आमद अब हो गई है, यानी आमद से पहले भी और इस्तकबाल रमज़ान में भी करीम आका का मामूल क्या हुआ करता था, सहाबा किराम अलैहिम रिदवान से हमें क्या पैगाम मिलता है, आका करीम के चाहने वालों के लिए मोहब्बत करने वालों के लिए शरीयत हमें क्या कहती है, इस पर भी बात की जाएगी इंशाल्लाह। और उसके साथ साथ यकम रमज़ान जैसे रहमत का याशरा है, बहुत सी चीज़ें अपने अंदर समाए हुए हैं, लेकिन उसके साथ साथ एक ऐसे अजीम बुज़ुर्ग जिन्हें हसनी हुसैनी सैयद कहा जाता है, हज़रत शेख अब्दुल क़ादिर जीलानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, आपका योम विलादत भी यकम रमज़ान के एतबार से, हम इंशाल्लाह उस पर भी गुफ्तगू अपने आज के प्रोग्राम में इफ्तार की मुबारक घड़ियों में इंशाल्लाह होगी। और उसके साथ साथ इंशाल्लाह फिर जब मज़ीद आगे बढ़ेंगे इंशाल्लाह तो फिर आका करीम के मिदहत का सिलसिला भी रहेगा इंशाल्लाह। कारी साहब बहुत शुक्रिया आप तशरीफ़ लाए, यकीनन आपको आगे भी जाना है तो हम आपके मशकूर हैं। गुफ्तगू का बाकायदा आगाज़ करेंगे जी मोहतरम प्रोफेसर अहमद ताहिर साहब की जानिब मैं बढ़ना चाहूँगा, और मुफ्ती साहब क़िबला मैं चाहूँगा कि इस्तकबाल रमज़ान सबसे पहले आप ज़रा डिफ़ाइन कीजिएगा अपने अंदाज में, और उसके बाद फिर इंशाल्लाह कुछ मज़ीद आगे बढ़ते हैं। बिस्मिल्लाह। बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। नाज़रीन किराम, आप सबको मुबारकबाद के साथ साथ दुआ गो हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सबको ये तौफीक अता फरमाए कि हम कमा हक़ुहु रमज़ान मुबारक का एहतराम करते हुए, इसके तकाज़े पूरे करते हुए ठीक ठीक नेकियों और रहमतों को समेटने की तौफीक मरहमत फरमाए। मुस्तफ़ा सुल्तानी साहब, आपने इस्तकबाल रमज़ान मुबारक के हवाले से बात की तो ये रवायात में आता है कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम का ये मामूल मुबारक था कि शाबानुल मुअज़्ज़म, बल्कि उससे रजबुल मुरज्जम में भी आप भरपूर तैयारी शुरू फरमा देते थे। माशाअल्लाह। तो उलमाए किराम और आइमाए किराम ने इस बात को नकल किया है कि रजब से ही सहाबा कराम का ये मामूल बन जाता था कि उस सदका तो खैरात इबादत का मामूल बना लेते थे। वाह सुभानअल्लाह। और बल्कि उलमा ने लिखा है कि शाबान उस क्यारी की तैयारी है, जिस तरह एक जो किसान होता है पहले वो क्यारी बनाता है और उसके बाद उसके अंदर बीज लगाता है, तैयारी कर देता है, फिर फसल बनती है, फिर उसको काटता है। तो फरमाया रजब जो है ये बीज बोने का महीना, वाह वाह, और शाबान जो है ये फसल पक जाने की तैयारी, उसमें स्प्रे और उसमें खाद और तैयारी, फिर रमजान में फसल काटी जाती है। अल्लाह अल्लाह। तो इस्तकबाल रमजान के हवाले से ये है कि हुजूर अलैहिस्सलाम का ये मामूल, हजरत सैयदा तय्यबा ताहिरा हजरत आयशा फरमाती हैं कि मेरे आका शाबान के महीने में इतने ज्यादा रोजे रखते कि और किसी महीने में आपका ये मामूल मुबारक ना रहा। तो ये क्या था, उलमा फरमाते हैं दरअसल ये इस्तकबाल रमजान हो रहा है। और इसी तरह आप सहाबा कराम को भी ये तरगीब दिला फरमाते और सहाबा कराम इस पर अमल पर पैरा होते कि आप भी हुज़ूर अलैहिस्सलाम की इत्तबा में शाबान में रोज़े रखते, तिलावत का मामूल, हत्ता के जिन्होंने ज़कात देना होती थी वो भी शाबान के महीने में ही ये बंदोबस्त कर लेते थे कि रमज़ान आने वाला है, सदकात नाफिला और सदकात वाजिबा के लिए भी। तो ये सारी जो मामूलात थे ये इस्तकबाल रमज़ान हो रहा था। सुभानअल्लाह। इसी तरह आपका एक मशहूर मारूफ खुतबा भी है कि आपने इस्तकबाल रमादान के लिए जुमा का दिन था और वो शाबान से मुत्तसिल जुमा था। अल्लाह, यानी शाबान मुबारक का एंड हो रहा है और रमादान मुबारक का आगाज है। वो खुतबा का जो खुलासा है वो मैं अर्ज करना चाहता हूँ, उसमें भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा कराम को मुतबे करते हुए इतला देते हुए फरमाते हैं कि लोगो तुम पर एक ऐसा महीना जो है वो आने वाला है जिसके अंदर रहमतें हैं, वाह वाह, जिसमें बरकतें हैं,
जिसमें बख्शे हैं, जिसमें अनायात हैं, जो गम गुसारी का पैगाम लेकर आ रहा है, जिसमें सदकात और खैरात और इन्फाक फिसबिल्ला का पैगाम लेके आ रहा है, जो तिलावत कुरान की तरगीब दिलाने आ रहा है, जो अल्लाह से मिलाने के लिए आ रहा है, तो वो खुतबा इस वजह से हमें उलमाए कराम इस तरफ तवज्जो दिलाते हैं कि ये दरअसल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा को ये शौक दिला रहे हैं, ये तरगीब दिला रहे हैं कि मोमिन की ये जिस तरह हमारा मामूल होता है घर में मैसेज आ जाए कि फलां मेहमान आने वाला है तो क्या करते हैं बच्चे बड़े सब तैयारी करते हैं, कोई सफाई कर रहा है, कोई जनाब शॉपिंग चला गया, कोई खाने की चीज़ें, कोई तैयारी हो रही है। तो ये रमदान दरअसल अल्लाह का मेहमान है। वाह वाह वाह, तो इसलिए मोमिन जो है ज़हनन व कल्बन वो रमदान के लिए इस्तकबाल पे पूरा महीना पूरा साल इंतजार करता है, 11 महीने कि ये रहमतों वाला महीना आएगा और हम अपनी 10 पहले अशरे रहमत लूटेंगे, दूसरे में मगफरत लूटेंगे, तीसरे अशरे में इतको में नार का मुजदा अपने लिए समेटेंगे। तो ये मोमिन तो सारा साल मैं कहता हूँ इसलिए ये वो तड़पता रहता है, कारी भी हुफ्फाज़े कराम भी तिलावत तैयार करते रहते हैं कि नमाज़े तरावी में हम अपनी हाजिर लगवाएंगे और कुर्रा हज़रात हुफ्फाज़े कराम उलमाए कराम दुरूसे कुरान का एहतमाम करते हैं, तो सहरी और अफ्तारी का एहतमाम हो रहा है। तो ये अल्लाह की रहमतें और ये मैं कहता हूँ ये नेकियों का मौसम बहार है। सुभान अल्लाह, क्या खूबसूरत अंदाज में मोहतरम प्रोफेसर क़िबला गुफ्तगू फरमा रहे हैं और इसमें कोई शक नहीं है, जो मोमिन है उसका दिल तड़पता रहता है अपने रब की बारगाह में झुकने के लिए और एक अलग सी फ़िज़ा महसूस होती है जैसे रात को जब चांद नज़र आया। इस पर इंशाल्लाह मज़ीद कुछ डिटेल में साथ साथ बात भी करेंगे। अभी यहाँ पर हम एक ब्रेक लेनी है, वक्फे के बाद जब वापस लौटते हैं इंशाल्लाह इफ्तार की खसूसी नशरियात एहतराम रमज़ान आप लोग देख रहे हैं सुन रहे हैं अपने मेज़बान अबू बकर सुल्तानी के साथ। ब्रेक के बाद इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होती है। खुश आमदेद कहेंगे नाज़रीन मोहतरम आप तमाम देखने और सुनने वालों को। एक मरतबा फिर आप लोग देख रहे हैं अफ्तार की खसूसी नशरियात एहतराम रमज़ान अपने मेज़बान अबू बकर सुल्तानी के साथ। आज यकम रमज़ान है और इस्तकबाल रमज़ान पर अपने उलमा से आज के प्रोग्राम में हम गुफ्तगू कर रहे हैं और कोशिश है कि इस्तकबाल में ही कुछ ऐसी चीज़ें सीख ली जाएँ कि जो आने वाले वक्त के लिए हम सब के लिए आसानी हो सके, क्योंकि एक इंसान की फितरत का तकाजा है। जैसे रात को चांद का हुकूमत वक्त की तरफ से ऐलान किया गया, कुछ देर हुई उस हवाले से, लेकिन हमारी भी रूटीन कुछ ऐसी हो जाती है कि हम अपने वो काम रोक लेते हैं और आने वाले आखिरी दिन की मोहलत मांगते हैं कि चांद आज नहीं कल हो जाए, कल नहीं आज हो जाए, यानी हम अपनी रूटीन को इस तरह सेट करते हैं। तो क्या आया ये भी सारी चीज़ें इस्तकबाल रमज़ान में आती हैं? इस पर भी इंशाल्लाह गुफ्तगू करेंगे। अल्लामा हसन रज़ा साहब भी हमारे साथ हैं इंशाल्लाह, अभी उनके साथ साथ हमें ज्वाइन किया है हमारे मिदहत मुस्तफ़ा के इस महकते हुए गुलशन में माशाल्लाह जो आका करीम का जिक्र होगा उसके लिए। आप यकीनन इनको जानते हैं, पहचानते हैं, देखते रहते हैं, सुनते रहते हैं, जहाँ पर परवरदिगार आलम ने आपको नात पढ़ने का ये एजाज़ बख्शा है वहीं पर आपको नात लिखने का भी ये ख़ास करम नवाजी माशाल्लाह आपके इस कलम में इतनी ताकत करीम आका अलैहिस्सलाम के ज़िक्र का सदका ही है कि मालिक ने ये इज़्ज़तें ये मकाम ये बुलंदियाँ आपको अता की हैं। पूरी दुनिया में माशाल्लाह बहुत से ऐसे मारूफ कलाम जो आपके पढ़े गए लोग सुनते हैं और आपसे मोहब्बत करते हैं, आपसे प्यार करते हैं। नातगो शायर अलहाज मोहम्मद रफ़ीक ज़िया कादरी साहब, आपने हमें आज की पहली नशरियात में ज्वाइन किया है, आपको खुश आमदेद। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। अबू बकर भाई आपका बहुत शुक्रिया आपकी टीम का, इस चैनल से हमारा एक 25 साल से 20 साल के हमारा ताल्लुक और एक रिश्ता है। मैं आज ये ऐलान करता हूँ बल्कि बताता हूँ लोगों को कि सबसे पहले माशाल्लाह हुजूर मेरी तो सारी बहार आपसे जो मैंने नात लिखी है वाह वो मैंने कोहिनूर टीवी से पे सबसे पहले पढ़ी। वाह वाह माशाल्लाह। और इस चैनल के चेयरमैन भी वहाँ पे थे, ताहिर भाई, सारे लोग बैठे थे और एक कमाल एक अश्कबारी का
एक सिलसिला हो गया था, फिर वो मकबूलियत ऐसी हुई कि फिर हर जगह मैंने पढ़ी। माशाल्लाह जी, तो मैं कोहे नूर का बेहद शुक्रगुजार हूँ हमेशा की तरह। ये वह चैनल है जिसको मैं कहता हूँ ये मेरा अपना चैनल। माशाल्लाह, ये आपकी मोहब्बत है जी, और हम भी इस मान से आपको पहले दिन ही याद करते हैं। हमारी कोशिश होती है कि आप पहले दिन हमारे मेहमान बने, और ये मोहब्बतें, ये अकीदतें, वैसे तो माशाल्लाह अभी आगे बढ़ेंगे तो आपसे गुफ्तगू भी रहेगी, बहुत से ऐसे कलाम जो मालिक ने आपको इज़्ज़तें, आपको मकाम अता फरमाया। अल्लाह करीम ये मोहब्बतों का सफ़र इसी तरह जारी उसारी रहे। इस्तकबाल रमज़ान, आज पहला रोज़ा और इफ्तार की इस मुबारक घड़ियों में आप और हम सब हाज़िर हैं, और अल्लामा हसन रज़ा साहब की जानिब मैं बढ़ना चाहूँगा। मैं पहले चाहूँगा कि अल्लामा साहब अपने अंदाज़ में, कुछ अपने जुमलों में इस्तकबाल रमज़ान को पेश कीजिएगा, फिर एक दो सवालात हैं वो भी इंशाल्लाह आपके सामने हम रखते हैं। बिस्मिल्लाह अल्लामा साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून। आमनतु बिल्लाहि सदक़ल्लाहु मौलाना अल-अज़ीम व सदक़ रसूलुहु नबीयुल करीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व असहाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। नहायत ही खूबसूरत उनवान, नहायत ही खूबसूरत प्रोग्राम, और नहायत ही खूबसूरत गुफ्तगु मुझसे पहले मोहतरम प्रोफेसर साहब ने फरमाई माशाल्लाह, और इजमाली खाका जो आपने पेश किया, अल्लाह ताला रहमत फरमाए, कबूल फरमाए। रमज़ान मुबारक के बारे में जैसा कि हजरत प्रोफेसर साहब फरमा रहे थे कि तैयारी पहले से शुरू हो जाती थी, नबी रहमत शफ़ी मुअज़्ज़म सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की दुआ बड़ी मशहूर, अल्लाहुम्मा बारिक लना फी रजबी व शाबान व बल्लिगना रमदान, कि हमें ए अल्लाह हमारे लिए रजब और शाबान में बरकत अता फरमा, और फिर इसी बरकत के साथ हमें रमज़ान में दाखिल फरमा दे। और फिर हज़रत हाफिज़ इब्ने हजर अस्कलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने एक जुमला लिखा कि शाबान जो है वो इसको शाहरे हुब्बे रसूल कहा जाता है, नबी रहमत शफ़ी मुअज़्ज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का महबूब महीना कहा जाता है। सुभान अल्लाह। और करीम आका अलैहिस्सलाम का जो फरमान शाबान शाहरी व रमदान शाहरुल्ला, शाबान मेरा महीना है, रमदान अल्लाह का महीना है, तो फिर ये भी फरमान के शाबान में अपने आप को रमज़ान के लिए तैयार करो, तैयार करो ताकि रमज़ान मुबारक के रोज़ों में तुम्हें किसी किस्म का कोई मसला ना हो। इसमें दो बातें बड़ी वाज़े समझ आती हैं, एक ये कि नबी पाक अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि शाबानुल मुअज़्ज़म में अपने आप को रमज़ान के लिए तैयार करो, अपने आप को तवाना कर लो, सेहत व आफियत के साथ तुम रमज़ान में दाखिल हो जाओ। अगर कोई सुस्ती है, कोई बीमारी है या कोई मसला है जिस्मानी तौर पर, तो इसको ख़त्म करो, इससे पहले शब बरात आती है। ठीक, तो ये बात हमारे लिए एक पैगाम लेके आती है। शब बरात में ये एक आम सा एक निज़ाम है, सब एक दूसरे को माफ़ करने का सिलसिला, एक दूसरे से माफ़ी मांगने का सिलसिला। तो ये बात इस फरमान में मुझे ये भी समझ में आती है कि करीम आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं अपने दिलों की कुदूरत को भी ख़त्म कर लो, अपनी रूह को भी पाक कर लो। क्यों? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का फरमान के सौमुली व उजज़ा भी, रोज़ा मेरे लिए है और मैं ही इसकी जज़ा दूंगा। थोड़े से इराब के फ़र्क के साथ अगर हम इसको पढ़ें तो इसका मतलब होगा कि मैं इसकी जज़ा खुद हूँ। क्यों? इसकी वजह यह है कि जिस्म से ज़्यादा रूह का ताल्लुक परवरदिगार से ज़्यादा है। अल्लाह अल्लाह अल्लाह। इंसान तन्हाई में भी बैठा हो, हज का अजर भी अल्लाह ही देगा, ज़कात का अजर भी अल्लाह ही देगा, नमाजों का अजर भी अल्लाह ही देगा, लेकिन रोज़े के बारे में बिलखसूस कहा कि इसकी जजा मैं खुद हूँ। इसकी वजह क्या है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त रूह तकर्रुब इल्लाह बनिस्बत जिस्म के ज़्यादा है, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ये जो फरमाना ये हमें ये वाज़े बता रहा है कि रोज़े का ताल्लुक नीयत के साथ है, एक मख्फी इबादत है कि आप बज़ाहिर किसी के सामने नहीं खा रहे लेकिन तनहा तो खा सकते हैं, लेकिन तनहा बैठ के भूख की तकलीफ, प्यास की शिद्दत महसूस, और बावजूद इसके तवज्जो बारगाह खुदाबंदी में और बज़ुबाने हाल ये कह रहा है कि दर्द सह कर भी तेरा नाम लिए जाते हैं, तेरे दीवाने तुझे याद किए जाते हैं। ये सारी बातें इंसान जब अपने अंदर ही अंदर सोचता है तो रहमत खुदाबंदी पूरे जोबन के साथ अपने बंदे की तरफ मुतवज्जे होती है। क्यों? रहमत हक बहाना मी जोयद, अल्लाह की रहमत तो बख्शने का बहाना ढूंढती। मेरे करीम अलैहिस्सलाम ने जो फरमाया कि अपने आप को रमजान के लिए तैयार करो, इस पर काफी सारी बातें अगर करना चाहूँ तो काफी सारी बातें बढ़ सकती है। क्यों? हजरत राबिया बसरिया ने कहा कि मुझे
दो वजूहात हैं जिसकी वजह से अल्लाह से मोहब्बत है। एक तो यह है कि वो मेरा महबूब है, क्या मुझे मोहब्बत हो गई है तो मैं क्या करूं। दूसरी ये है कि कोई और उस जैसा नजर तो आए, अल्लाह अल्लाह अल्लाह, कोई और है ही नहीं। तो ये सारा का सारा अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जो हमें फरमाया कि तुम भूखे रहते हो, प्यासे रहते हो, अपनी ख्वाहिशात नफ्स को रोकते हो, तो परेशान मत हो, मैं इसके सामने हूँ। तुम जैसे ही इस तंगियों वाले एक सहरा वाले कांटों वाला एक सहरा इससे गुजर तक गुजर के आगे आओगे तो आगे तुम्हें अपना खुदा मिलेगा। और बड़ा खूबसूरत कहा जिगर ने कि वो क्या कि हमें मालूम है हमसे सुनो माशर में क्या होगा, वो हमको हम उस सब उसको देखते होंगे, वो हमको देखता होगा। तो मसला ये है कि जब इंसान को अपना महबूब मिल जाए तो उसके बाद और किसी चीज की शिद्दत महसूस नहीं होती। हजरत अली ने कहा कि जवानी की इबादत और सर्दियों का वुजू आसान हो सकता है अगर इंसान को मोहब्बत खुदाबंदी नसीब हो जाए। तो मेरे करीम ने यही फरमाया कि अपने आप को तैयार करो, अपने अंदर की कुदूरतें खत्म कर लो, रूह को ताजा कर लो। कोई भी ऐसी बात जो अल्लाह और बंदे के दरमियान आड़ हो उसको खत्म कर दो तो रमजान मुबारक का लुत्फ दुबाला होगा। तो ये अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें एक अता फरमाया। खूबसूरत गुफ्तगू और अंदाज भी माशाल्लाह। हमारे मोहतरम अल्लामा हसन रजा साहब फरमा रहे हैं इस्तकबाल रमजान के हवाले से, और यकीन जानिए कि वक्त इस कदर जो है वो तेजी से आगे के जाने बढ़ रहा है। अभी कल ही की बात लगती है और इस साल एक मरतबा फिर मालिक कायनात ने हमें रमजान करीम अता किया है। और ऐसे ही हम बैठते हैं, उलमा होते हैं, गुफ्तगू होती है, आका करीम का जिक्र होता है, लेकिन कोशिश ये होती है कि हर उस बज़्म में, हर उस जगह से हमें कुछ सीखने का मौका मिल सके। हमारा दीन जो कि एक दीन इस्लाम मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है जो हर मकाम पे हम लोगों की रहनुमाई करता है, और हम भी अपनी तरफ से ये कोशिश करते हैं, कोहिनूर टीवी के इस प्लेटफॉर्म से ये कोशिश हमारी जारी रहती है। पिछले साल जो बहुत से ऐसे हमारे दोस्त अहबाब अज़ीज़ अक़रबा में से, जानने वालों में से, हमारे इर्द गिर्द के लोगों में से जो हम में मौजूद थे वो इस साल हम में नहीं रहे, उनके लिए भी हम दुआगो हैं। परवरदिगार आलम उनकी कामिल बख्शिश व मगफरत फरमाए और आलाइलीगीन में उन्हें जगह अता फरमाए। किसी का भाई गया, किसी की बहन गई, किसी की बेटी चली गई, किसी का बाप चला गया, किसी की माँ चली गई, लेकिन यकीन जानिए खुदा की इज़्ज़त की कसम है, रमज़ान करीम जो परवरदिगार आलम हम सबको अता किया है, ये हमें अपने आप को बदलने का मौका ज़िंदगी में एक मरतबा फिर मैसर आता है। आप पिछले दिनों में देख लें, अभी कुछ दिन पहले ही रमज़ान से दो दिन पहले जो पाकिस्तान में भी जो जलजिला आया, और कभी सैलाब की जद में हम लोग आ जाते हैं, कभी किसी जो है वो वायरस की जद में हम लोग आ जाते हैं, यानी मसाइल का एक शिकार है और मसाइल का एक अंबार नजर आता है। आखिरकार इसकी वजह क्या है, किरदार हमारा क्या है, मैदान में हम अमली तौर पर किस अंदाज में खड़े हैं और हमें करना क्या है, इसकी जानिब हमें तवज्जो एक मरतबा फिर अपनी करनी है, और ये तवज्जो इंशाल्लाह दिलवाने के लिए रमज़ान एक मरतबा फिर आया है, अल्लाह करीम ने हम सबको अता किया है। इंशाल्लाह ये उलमा से गुफ्तगू हमारी जारी उसारी है। प्रोफेसर साहब भी हमारे साथ हैं, हसन रजा साहब भी हमारे साथ हैं, और साथ साथ चूँकि जहाँ पर बातें होती हैं, इल्म की रोशनी को फैलाया जाता है, वहाँ पर यकीनन आका करीम अलैहिस्सलाम के ज़िक्र से भी हम अपने दिल को मुअत्तर करते हैं, अपने दिल को मुनव्वर करते हैं। और आज के हमारे मेहमान अलहाज मोहम्मद रफ़ीक ज़िया क़ादरी साहब, हम आपके जाने बढ़ेंगे और इफ्तार का लुत्फ़ हम लेना चाहते हैं ताकि पता चले कि हम इफ्तार की घड़ियों में हैं, और आप ये सआदत हासिल कीजिएगा। बिस्मिल्लाह। अंदर तू
चाहे तू अंदर विच तू रब्बा मेरे हाल दा मैं है रम तू मैं तस्लीम करना गुनागार हमें उच्चे बोल जो बोले ने माफ कर दे सिर सुट के मंगना रैम तेरा कदों के नाम में इंसाफ कर दे तेरी रहमत नू वेख के अर्ज करना खाता मेरे गुना बंदा साफ कर दे मेरी पहुंच सिर्फ इथों तीक जया रब माफ कर दे रब माफ कर दे रब मेरे हाल दा महरम तू ही ताना तू ही बाना तू ही ताना तू ही बाना मेरा सब कुछ तू रब्बा मेरे हाल दा महरम तू कहे हुसैन फकीर निमाना कहे हुसैन फकीर निमाना मैं नाही सब तू रब्बा मेरे हाल दा महरम तू रब्बा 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 बहुत खूबसूरत मोहतरम जनाब अलहाज मोहम्मद रफ़ीक ज़िया क़ादरी साहब अपने रब के हुजूर इल्तिजाएं अपने अंदाज़ में पेश कर रहे थे
मालिक आपको सलामत रखे। एक ब्रेक हमें यहाँ पे लेनी है, वक्फे के बाद इंशाल्लाह आपसे मुलाकात रहेगी। इफ्तार की मुबारक घड़ियों में आप लोग हमारे साथ रहिएगा, ब्रेक के बाद इंशाल्लाह मुलाकात करते हैं। खुश आमदेद कहेंगे नाज़रीन मोहतरम, आप तमाम देखने और सुनने वालों को एक मरतबा फिर एहतराम रमज़ान इफ्तार की खसूसी नशरियात आप लोग देख रहे हैं अपने मेज़बान अबू बकर सुल्तानी के साथ। अभी वक्फे पर जाने से कबल हमारे मोहतरम अलहाज मोहम्मद रफ़ीक ज़िया साहब ने बहुत खूबसूरत कलाम पेश किया और एक इल्तिजा, एक अंदाज़ उसमें जो हमने अपने रब की बारगाह में पेश किया, जिस कदर हम शुक्र बजा लाएँ उस करीम की बारगाह में वो कम है कि मालिक कायनात ने हमें ये मुबारक घड़ियाँ, ये लम्हात हम सबको अता किए हैं। प्रोफेसर अहमद ताहिर साहब की जानिब बढ़ते हैं, इस्तकबाले रमज़ान पर भी गुफ्तगू है और उसके साथ साथ इंशाल्लाह जैसे पहले बताया गया विलादत हज़रत शेख अब्दुल क़ादिर जीलानी रदी अल्लाह तआला अन्हु, उस पर भी हम गुफ्तगू करेंगे। लेकिन एक बात छोटी सी मैं प्रोफेसर साहब से पूछता हुआ फिर इंशाल्लाह हम आगे बढ़ते हैं इस्तकबाले रमज़ान के हवाले से ही, क्योंकि प्रोफेसर पहला दिन है और पहला रोज़ा है यानी रमज़ान करीम, तो एक रूटीन अभी लोग अपनी जो सेट कर रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता, कोई एक ऐसा तरीक़ाकार जो आका करीम से मंसूब हो कि हम अपने आप को इस तरह इस अंदाज़ में जो है वो अपनी रूटीन को सेट कर सकें ताकि आने वाले दिन सिर्फ हमारा इबादत की तरफ रुख हो और किसी जानिब रुख हमारा हो ना सके, कोई एक ऐसा कोई पॉइंट, कोई ऐसी खूबसूरत बात बस मैं चाहूँगा वो एक शेयर कर दें आप, फिर उसके बाद आगे बढ़ेंगे। बहुत अच्छी आपने ये बात पूछी है, इसके लिए ज़रूरी है कि हम पहली बात तो ये है कि सोशल मीडिया से थोड़ा सा ना कट ऑफ हो जाएँ। जो हमारी आज का रूटीन बनी हुई है कि दफ्तरों में, गलियों में खड़े हुए, बैठे हुए, गाड़ी में, इवन ड्राइविंग करते हुए हम सोशल मीडिया के तरफ ज़्यादा तुझे रहते हैं, तो इसके टिप्स में ये है कि इसके लिए तो कहा गया कि ये माह गुफरान है, रमादान माह गुफरान यानी बख्शिश व मगफरत का महीना है। तो इसके लिए ज़रूरी है कि जब हम मखलूक से कटेंगे तो फिर खालक की तरफ हमारी तवज्जो गालिबन, जिसे अभी आपने बात की कि आज यकम रमदान मुबारक है, तो ये भी और ये कि 23 मार्च यानी अगर अंग्रेज़ी महीने के तबाद देखा जाए तो 23 मार्च बनता है अगर शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ताला का यौम विलादत, उनका कौल है। आप फरमाते हैं कि कुन मअल खालिक बिला खल्किन व कुन मअल खल्की बिला नफ्सिन, इसका मफहूम ये है। आप फरमाते हैं कि ऐ बंदे जब तू कोई मुआमला अपने खालिक के साथ करे, मौला से जुड़ना चाहे, तो बीच में से मखलूक को निकाल दिया कर। वाह वाह वाह, क्या बात, क्या बात, बहुत बड़ा गहरा है और बड़ी आसान बात है। जब अपने रब की तरफ, जैसे अभी रमजान मुबारक आ गया है, वाह वाह, जब हम रोजे से हों, नमाज के लिए जा रहे हैं, तिलावत कर रहे हैं, तो फरमाया बीच में से मखलूक को निकाल दे, निकाल दे, इतना इन्हिमाक हो, इतना इर्तबात हो, रब्त, वाह वाह, कनेक्टिविटी, रब्त इतना मुनसलिक बंदा इतना हो जाए कि वहमो गुमान में, तस्वरात में, कि जो लोग मुझे देखेंगे कि बड़ा नमाजी है, यानी तवज्जो और किसी तरफ जाए ना, जाए नहीं, उससे उससे क्या होगा, रियाकारी से बच जाए, रियाकारी से बच जाए, उससे क्या होगा कि जो हम कहते हैं कि मैं ये काम करूं तो लोग मेरी तारीफ करें, उससे हम अजर से जो है वो महरूम हो जाते हैं। तो हज़रत शेख अब्दुल कादिर फरमाते हैं कौन माल खालिक बिला खल्क, जब नमाज पढ़ने लगो, जब तिलावत करने लगो, जब रमजान का महीना आ जाए, जब हज पे जाओ, कोई इबादत करने लगो, तो बीच में से, दरमियान में से मखलूक को निकाल लो। फरमाया जब कोई मामला मखलूक से करने लगो, कोई आपने भलाई करनी है, सदका करना है, खैरात करना है, रमजान राशन बांटने हैं, तो फरमाया बिला नफ्सिन, तो नफ्स का जो हिर्स है ना कि मैं आज इस पर एहसान कर रहा हूं तो कल मैंने इसे काम लेना है, मैंने वोट लेने हैं, मैं ये काम करूंगा तो मैंने ये इसे मफाद लेना है,
तो बड़ी खूबसूरत बाबा ने बात की कि लिल्लाहियत, रोजे का मैसेज है, अभी सफर मारे थे अलामा साहब भी, कि इसका मैसेज लिल्लाहियत, अल्लाह के लिए बस, क्या बात, जो काम किया जाए अल्लाह की रजा के लिए, और उससे ये होगा कि जब हम उस तसव्वुर से, उस नियत से कुरान पढ़ रहे होंगे या नमाज तरावी में सुन रहे होंगे, फिर वो जो हलावत मिलेगी, वो जो चाशनी मिलेगी, वो फिर इस अंदाज से होगी कि फिर हम खुद से चाहेंगे कि ये कभी कभी हम उसका लुत्फ भी अलग, हाँ, दुबाला हो जाए, दुबाला हो जाता है। बहुत खूबसूरत बात माशाल्लाह प्रोफेसर साहब क़िबला ने एक नुक्ता था जो समझाना चाहा वो आपने बयान किया, जहाँ पर हम बातें होती हैं, गुफ्तगु होती है, आका करीम का जिक्र होता है, चूँकि नशरियात इफ्तार की है और ये जो हमारे तावुन से मतलब जो है वो एक बज़म सजती है मुकम्मल, तो यकीनन हमें ब्रेक भी बहुत ज़रूरी होती है, साथ साथ एक ब्रेक का कहा जा रहा है, वक्फ़ा ले रहे हैं, वक्फे के बाद इंशाल्लाह वापस लौटेंगे, आप लोग हमारे साथ रहिएगा। खुश आमदेद कहेंगे नाज़रीन मोहतरम आप तमाम देखने और सुनने वालों को, एक मरतबा फिर इफ्तार की खुसूसी नशरियात आप लोग देख रहे हैं कोहिनूर टीवी पर, एहतराम रमज़ान अपने मेज़बान अबू बकर सुल्तानी के साथ, और 6B फूड्स के तआवुन से ये इफ्तार की नशरियात जो है वो इस वक्त पेश की जा रही है तमाम देखने वालों तक, सुनने वालों तक। हज़रत शेख अब्दुल क़ादिर जीलानी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु एक ऐसे अज़ीम बुज़ुर्ग और जिनकी विलादत यकम रमज़ान के हवाले से, कुछ हम उस पर भी बात करना चाहेंगे। मैं हज़रत अल्लामा मोहम्मद हसन रज़ा साहब की जानिब बढ़ना चाहूँगा और मैं चाहूँगा कि कुछ आपकी तालीमात हज़रत शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी, और फिर जो है वो आपका एक दीन को फैलाना अपने अंदाज में जो आपने एक तवज्जो दिलवाई अपने वक्त में, उस पर भी थोड़ी सी गुफ्तगु आप ज़रा आगाज़ फरमाइएगा। मोहतरम अल्लामा हसन रज़ा साहब, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज यकम रमज़ान मुबारक विलादत हज़रत गौसे समदानी कुतुब रब्बानी अशेख अस्सैयद अब्दुल क़ादिर जिलानी अल हसनी वल हुसैनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, नबी रहमत शफ़ी मुअज़्ज़म सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के फरमान का तर्जुमा हज़रत मौलाना रूम फरमाते हैं कि गौसे आज़म दरमियाने अवलिया चू मोहम्मद दरमियाने अम्बिया, कि हज़रत गौसे आज़म रदी अल्लाह ताला अन्हो को अवलिया के दरमियान मकाम अल्लाह ने ऐसा अता किया जैसे अम्बिया के दरमियान अल्लाह ने अपने महबूब करीम सल्लल्लाहु ताला वसल्लम को मकाम फरमाया, और ये नबी पाक साहिबे लुलाग सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ये बात हज़रत गौसे आज़म रदी अल्लाह ताला अन्हो की वालदा मोहतरमा के ख्वाब में आकर आपकी पैदाइश से पहले इरशाद फरमाई कि ये जो बच्चा तुम्हारे घर आने वाला है इसका मकाम औलिया में ऐसे है जैसे मेरा मकाम अम्बिया के दरमियान। अल्लाह अल्लाह, आला हज़रत फाजिल बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने लिखा जैसा कि आपने तालीमात का कहा, तो आला हज़रत फरमाते हैं तू है वो गौस के हर गौस है शैदा तेरा, और तू है वो गैस के हर गैस है प्यासा तेरा। सुभान अल्लाह, गौस का तो मतलब सारे अहबाब जानते हैं, ये एक विलायत में एक मकाम एक मरतबा, कि जितने भी दीगर मरतबा गौसियत पर फायज हैं वो आपके दर का पानी भरते हैं। अल्लाह अल्लाह, और गैस का मतलब कुआं, के हमारे नाजरीन को इससे लुत्फ भी आएगा कि इतना खूबसूरत अंदाज में, बड़े सलीस से अंदाज में फाजिल बरेलवी हजरत गौसे पाक की बारगाह में नजराना पेश करते हैं कि तू एक ऐसा कुआं है कि बाकी जितने भी कुएं हैं वो अपना पानी भरने के लिए यहाँ आते हैं, और फिर फरमाया कि तू हुसैनी हसनी क्यों ना मुहिद्दीन हो, ऐ खिजर मजमाए बहरैन है चश्मा तेरा। अल्लाह अल्लाह, कि कहा कि तू हुसैनी हसनी है मुहिद्दीन तू कैसे ना हो, ऐसा कैसे मुमकिन है कि तेरे वजूद मसूद से दीन को जिंदगी ना मिले। और हज़रत गौसे आज़म रदी अल्लाह ताला अन्हो ने जो सबसे बड़ा पैगाम कि इबादतें की रियाजतें की बारगाह खुदाबंदी में इस कदर अपना पेश किया, फरमाते हैं कि दीन की तलब में एक मकाम एक वक्त ऐसा आया कि भूख बर्दाश्त करते करते हालत ये हो गई
कि अगर किसी को देखते थे खाना खाते हुए लुकमा मुंह में डालते हुए तो मुंह हमारा खुल जाता। अल्लाह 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 अल्लाह। ये मकाम भी देखा, अल्लाह ये वक्त भी देखा कि भूख की हालत में शिद्दत भूख का एक इस कदर उरूज है कि अगर किसी को देखा वो लुकमा तोड़ के अपने मुंह में डाल रहा है तो मुंह हमारा खुलता था। ऐन उस वक्त अगर कोई हमें खाना देता और उस वक्त कोई बारगाह खुदावंदी से हमारे पास खुदा के नाम पे मांगने आ जाता तो हम उसको दे देते। वाह, हम उस वक्त भी कभी इसको नहीं सोचा। और ये इतनी बातें करने के बाद भी अगर पैगाम आवाज आए, हमें तो कमरे में बैठे आवाज आ जाए ना किसी बाहर वाले की तो हम अपनी करामत बना लेते हैं, तो बादलों से भी आवाज आए और कहे अब्दुल कादिर अब आज के बाद तुम्हें नमाजों की जरूरत नहीं, तो उस वक्त भी फरमाएंगे कि ए शैतान अगर नमाजें रसूलुल्लाह पर खत्म नहीं हुई तो अब्दुल कादिर क्या है। क्या बात। और फिर कहा कि तुझे तेरे इल्म ने बचा लिया तो पूरी कायनात को पैगाम दिया जो क्यामत तक आने वाले इल्म के फिरौन सबको ये कहा कि इल्म नहीं अगर बचाता है तो अल्लाह का फजल बचाता है। फजल बचाता। आज दुनिया ये कहती है कि वो इतना बड़ा आलिम वो इतना बड़ा आलिम, तो ये हमारे लिए पैगाम है वो से पाक के मानने वालों के लिए कि इल्म कभी नहीं बचाता, अगर बचाता है तो अल्लाह का फजल बचाता है। अल्लाह की वो जैसे आगे ये बात कर रहे थे वो रमजान मुबारक का पैगाम, तो मैं ये मेरे जहन में आ रहा था कि रमजान में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कहा कि मैं खुद हूं तुम्हारे लिए, मतलब मैं वो पंजाबी में मेरे जहन में आ रहा था कि यार सामने होवे तो काबा नहीं लभी था। नहीं लभी था। तो जब अल्लाह रब्बुल इज्जत खुद हमारे सामने जजा बन के आ जाए तो हमें किसी और चीज की। और इसी तरह हजरत गौसे आजम रदी अल्लाह तआला अन्हो या दीगर इस जैसे जितने भी बुजुर्गान दीन, वो जैसे कहा ना ये पर्दादारी है जब तमाशा मुझी में रहकर मुझी से पर्दा तबाह करना, अगर है मुझको निकाब उठा और तबाह कर दे। तो यहाँ पर इस कदर इंसान अपने आप को निचोड़ता है, रूह में के पांव में पड़ी हुई गुनाहों की बेड़ियों को तकवे के साथ तहारत के साथ कमजोर करता है और सारा कुछ जब निचोड़ लेता है तो फिर इंसान ये महसूस करता है कि ये दिल गुजर गाहे जलील अकबरस्त, काबा बुन गाहे खलील अतरस्त, दिल बदस्तावर के हज अकबरस्त, सद हजारा काबा यक दिल बेहतरस्त। कहा कि कई हजार काबे भी हों एक दिल जो तेरे काबू में हो वो दिल कई हजार काबों से बेहतर है। और फिर दलील देते हैं कि दलील ये है कि काबा को तो हजरत खलीलुल्लाह ने बनाया, तो दिल तो मेरे रब के गुजरने की जगह है। जब इंसान ये रोजे की इबादत में मशगूल होकर तहारत और तकवा के साथ दिल को पाक करके ये एहसास पैदा कर लेता है कि ये दिल है जहां मेरे रब का गुजर है, तो फिर इंसान तड़पता है कि मुझे नजर क्यों नहीं आता, और फिर तड़पते हुए ये कहता है कि ये उजाड़ दे मेरे दिल की दुनिया, सुकून हाँ। को मेरे तबाह कर दे, मगर यही इल्तिजा है मेरी तरफ एक निगाह कर एक दे निगाह। और फिर ये पर्दादारी है जब तमाशा मुझी में रहकर मुझी से पर्दा तबाह करना, अगर है मुझको निकाब उठा और तबाह कर दे, इस कदर क्यों तड़पा रहा है, बाहर आओ मुझे पता तो चले। तो ये सारी की सारी जितनी रियाजात हजरत गौसे आजम रदी अल्लाह ताला अन हो कि उनका दुनिया की तरफ क्यों नहीं, जैसा फरमा रहे थे गौसे आजम का फरमान कि अल्लाह के साथ हो तो खल्क से कट जाओ, खल्क से के साथ हो तो नफ्स से कट जाओ। तो जो बंदा एक दफा वो देख लेता है वो जलवा, तो उसके बाद किसी और वो कोई तसव्वुर ही ना उभरा तेरी तस्वीर के बाद, जहन खाली ही रहा कासा साइल की तरह। खूबसूरत माशाल्लाह अंदाज में गुफ्तगू फरमा रहे हैं मोहतरम अलामा हसन रज़ा साहब। और चूँकि बात जिस हस्ती की है और जिस हस्ती का मिजाज किरदार और तालीमात जो अंदाज है, उसी अंदाज में अलामा हसन साहब ने भी कोशिश की कि पैगाम भी उसी अंदाज में आप लोगों तक पहुँचे। हमारे ये जो बुज़ुर्ग हैं हमें इनके मिजाज इनकी तबीयत इनके किरदार से आपकी तालीमात से अल्लाह और उसके रसूल का क़ुर्ब हासिल होता है। हम करीब कैसे हो सकते हैं हमें ये बुज़ुर्गान दीन से पता चलता है। और इसके अलावा अल्हम्दुलिल्लाह हमारा कोई मकसद ऐसा नहीं होता, और अगर कोई खुराफात किसी के मिजार पुरनवार पर हम चले जाते हैं जहाँ पर हम इसाले सवाब की नीयत से अगर आप फातिहा पढ़ते हैं, तो अगर कोई खुराफात हमें इर्द गिर्द के मामलात में नज़र आती हैं तो ये याद रहे कि साहिब मिजार का ताल्लुक उन चीज़ों के साथ नहीं है। ये हकीकी मानों में ये लफ्ज़ याद रहना चाहिए। हमारे यहाँ चूँकि वजह ये है, मसला ये है कि लोग जो देखते हैं उसी को अपने जहन में अपने दिल में जो है वो बस राइज कर लेते हैं कि शायद कोई ऐसा मामला है। तो इश्क की बात चल रही है, मोहब्बत की बात चल रही है, और इफ्तार की घड़ियाँ भी बस करीब करीब हैं, और अभी कुछ ही देर के बाद शहर लाहौर और उसके इर्द गिर्द में बसने वाले इंशाल्लाह आज अल्लाह के फजलो करम से 2023 1444 हिजरी में अपना जो पहला रोज़ा है वो इंशाल्लाह इफ्तार
करने जा रहे हैं, चूँकि ये घड़ियाँ ये लम्हात मांगने की हैं, अपने रब की बारगाह में इल्तिजाएं पेश करने की हैं। और वसीला मुस्तफ़ा करीम अलैहिस्सलाम अगर हम पेश करेंगे इंशाअल्लाह तो हमारा ईमान है कि कोई दुआ रद्द नहीं होती। तो रफ़ीक ज़िया साहब हों हमारे साथ और इफ्तार की घड़ियाँ हों और कैफियात से भरपूर कोई कलाम हो जाए ताकि हम भी कुछ अश्कबारी अपने रब के हुजूर पेश कर सकें। अभी क्योंकि हम खुद भी कादरी हैं अल्हम्दुलिल्लाह की बारगाह में माशाल्लाह। सब पीरों के हैं आप ही पीर, या गौसन-ए-आज़म दस्तगीर-ए-करम, गौस-ए-आज़म करम, गौस-ए-आज़म करम, गौस-ए-आज़म करम, गौस-ए-आज़म है मेरा जहां में परम, गौस-ए-आज़म करम, गौस-ए-आज़म करम, गौस-ए-आज़म बुलाए जो दिल से तो आते हैं मीरा किनारे पे नैया लगाते हैं मीरा, बुलाए जो दिल से तो आते हैं मीरा किनारे पे नैया लगाते हैं मीरा, मेरे दूर हो जाए गम, गौस-ए-आज़म करम, गौस-ए-आज़म करम, गौस-ए-आज़म कोई भी अधूरी नहीं आस रहती, कोई भी अधूरी नहीं आस रहती, अगर आए मुश्किल नहीं पास रहती, कोई भी अधूरी नहीं आस रहते, अगर आए मुश्किल नहीं पास रहते, कि जब नाम लेते हैं हम गौस-ए-आज़म करम, गौस-ए-आज़म करम, गौस-ए-आज़म मैं कुर्बान जाऊं मेरे मन के राजा, मैं कुर्बान जाऊं मेरे मन के राजा, उसी वक्त देते हैं मुझको दिलासा कि जब आँख होती है नम, गौस-ए-आज़म करम, गौस-ए-आज़म करम, गौस-ए-आज़म
करम ही करम है, अता ही अता है, करम ही करम है, अता ही अता है, कि सब औलिया आपसे पुरजिया है, है मंबाए जूद करम गौसे आज़म, करम गौसे आज़म, करम गौसे आज़म। या साहब क्या बात है, माशाल्लाह। खुश आमदेद कहेंगे नाज़रीन मोहतरम, आप तमाम देखने और सुनने वालों को एक मरतबा फिर अफ्तार की खसूसी नशरियात एहतराम रमज़ान आप लोग देख रहे हैं, सुन रहे हैं अपने मेज़बान अबू बकर सुल्तानी के साथ। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल व करम से पहला रोज़ा जो है वो आलम इस्लाम तमाम देखने वालों ने, सुनने वालों ने, और बिलखसूस शहर लाहौर में और इर्द गिर्द के अहबाब बसने वालों ने आज अल्लाह के फजल से अपना पहला रोज़ा इफ्तार किया है। और ये इबादत का जो एक रुख अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जानिब अशर रहमत में, हर बंदा ये कोशिश करता है, हर बंदा इस जस्तजू में है कि अपने रब को मनाया जाए और उसके लिए सजदा रेज़ होकर अपने गुनाहों की माफ़ी तलब की जाए। अपने अपने अंदाज़ में हर बंदा ये कोशिश कर रहा है कि अपने रब को मना लिया जाए। अशर रहमत की इन मुबारक सातों में आज हम इस्तकबाल रमज़ान पर बात कर रहे हैं, साथ साथ विलादत हज़रत शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी पर भी हमने जो है वो साथ साथ बात की है। और हमारे साथ उलमा साथ हैं, आका करीम का जिक्र भी हो रहा है माशाल्लाह, रफ़ीक ज़िया साहब भी हैं। मैं प्रोफेसर अहमद ताहिर साहब को जाने बढ़ना चाहूँगा, चूँकि बात हज़रत शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी के हवाले से है तो मैं चाहूँगा कि यहाँ पर आप जो है वो थोड़ी सी वजाहत के साथ इसी नस्बत को रखते हुए तालीमात औलिया पर भी थोड़ी सी, चूँकि साथ साथ जो हमारी एक नस्बत है और इसी जो है वो नाम के हवाले से, तो तालीमात औलिया ताकि इसकी भी वजाहत अहबाब को हो सके, वो हज़रत शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी हो, वो हज़रत जो है वो बाबा फरीद मसूद गंज शकर हों, हज़रत दाता गंज बख्श अली खुजवेरी हों, हमें ये भी एक जो एक सबक मिलता है वो अपने नाज़रीन व सामाइन के लिए थोड़ा सा वजाहत फरमाइए। अच्छा, आपने सवाल पूछा है, आजकल हमारे यहाँ जो जवाल के असबाब हैं उसमें एक सबब यह भी है कि हम बकौले इशफाक अहमद मरहूम, उनसे किसी ने पूछा कि मुस्लिम और मोमिन में क्या फ़र्क है, तो आपने फरमाया जो अल्लाह को मानता है वो मुस्लिम है, जो अल्लाह की मानता है अल्लाह अल्लाह वो मोमिन है अल्लाह। तो आज हम बस औलिया कराम के साथ नस्बत तो रखते हैं ज़ाहरी तौर पर, मानना और है और उनकी मानना असल ये सबब और ये असल मरा मुद्दा होना चाहिए। औलिया कराम की अगर तालीमात को देखा जाए तो मैं ये समझाऊँ वो तीन बातें हैं जिन पे उनका इन्हसार है। नंबर वन है वो जो पहले मैं अर्ज़ कर रहा था, वो था खुलूस, ये इखलास, या बालफाज़े दिगर के लिल्लाहियत, उनके यहाँ दिखावा नहीं था, ठीक, रियाकारी ना थी, जो भी वो काम करते वो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की रजा के लिए करते, रजा के लिए करते, एक तो उनकी तालीमात का निचोड़ ये। दूसरा ये था कि उनके यहाँ जो दीन है वो है कि दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान। अल्लाह अल्लाह अल्लाह, आप देख लीजिए, हम दाता साहब का नाम लेते हैं, हजरत सैयद उजवेर अलमारू दत्त गंज बख्श, तो दाता का माना क्या है, देने वाला, तो ये अवाम ने आपको लकब दिया, क्योंकि आपका जो गोराबा के साथ जो खासकर उस वक्त जो हिंदू यहाँ आबाद थे, तो जो उनमें शूद्र थे और वेश और जो जिनको नीच कौम कहा जाता है, जिनको ब्राह्मण मुंह नहीं लगाते, उनको आपने अपने अखलाक हसना से मानूस किया, उनकी दिल जोई की। फिर हम देखते हैं तो खाजा गरीब नवाज, गरीबों को नवाजने वाले, गरीबों को नवाजने वाले, वहां पे वो शेखुल हिंद है,
अताए रसूल भी हैं, मगर उनके अलकाह में ये एक नुमाया लकब है गरीब नवाज। गरीब नवाज ऐसे ही तो उनके यहाँ ये था कि वो उनके यहाँ नफरत नहीं थी। किसी का जुमला भी है कि नफरत गुनाह से करो गुनाहगार से। गुनाहगार से अल्लाह अल्लाह। ये औलिया कराम बुजुर्गान दीन जो इकबाल ने कहा था कि 300 साल से है मैं खाने बंद, कि ये जो हम खानकाई निज़ाम देखते हैं उनका लंगर ऐसा वसी था, उनके दस्तरखान उनकी सोच का दायरा इतना ब्रॉड था कि गरीब आए गुनागार आए कुछ भी आए वो अपने किरदार से अपने अखलाक से पहले उनको मानूस करते हैं। बेशक पहले उनको मायल करते फिर कायल करते, कायल करते फिर अपनी निगाह विलायत से घायल करते। वाह हम उल्ट चलते हैं। हम तो पहले उठ जा तू उठ जा तेरी दाढ़ी छोटी है। हाँ। तू उठ जा तू शराबी है। अल्लाह तू उठ जा तू तो बाहर बैठता है। हाँ। तो जब हम पहले ही नफरत की निगाह से उसको ये तो कंजर है फलान है ये है इस तरह के बिहेवियर से पहले हम घायल कर निकाल दिया। हाँ। तो उसने इधर कैसे आना है। यही वजह कि आज हमारी महाफिल में कोई भी बड़ा पढ़ा लिखा जज वकील ताजर बिजनेसमैन नहीं आते क्योंकि हमारे यहाँ मोहब्बत नहीं है। अंदाज वो नहीं है। और यह कराम का जो अंदाजे तबलीग ये था कि वो कहते थे नफरत गुनाह से करो अल्लाह गुनाहगार से नहीं। गुनाहगार आते वो उनके अखलाक से इतना मुतासर होते फिर रफ्ता रफ्ता वो तौहीद का भी मैं पीते फिर मोहब्बत रसूल की मैं पीते फिर उनके उनका पहले तन संवरता फिर उनका मन संवरता पहले वो अल्लाह के वली से मिल जाते अल्लाह के वली उनको मौला से। सुभान अल्लाह क्या बात तो पहले ही मैंने अर्ज किया पहले इखलास पैदा किया जाए। दूसरा ये है कि नफरत ना की जाए। अल्लाह आज उम्मत मुसलमा में माजरत के साथ कहते हैं कि झूठदा सौदा हथों हथ हकदा गाक टावा टावा शक्लों सारे बंदे लगदे विचों सारे विचों बंदे टावा टावा। तो ये बुल्ले शाह के बकौल हर एक ने ही बोली है भाई बोली है के नफरत नहीं मोहब्बत बांटो प्यार को बांटा प्यार बांटे मोहब्बत बांटे अपनाइयत दे अपनाइयत। तीसरी जो मैं समझा उनकी तालीमात का खुलासा वो ये है परहेजकारी अल्लाह तकवा। ये साहिबाने तकवा होते हैं। ये विलायत की बड़ी निशानियों में से निशानी ये है कि तकवा जहां पे हराम की बात आएगी ये बचेंगे जहां पे दिल आजारी की बात होगी ये बचेंगे जहां पे खुदा नाराज हो जाए मुस्तफा नाराज हो जाए कुरान की तालीमात से इनहिराफ हो जाए ये वहां से बचते हैं अपना दामन बचाते हैं। तो तीन बातें जो मैं समझा हूं औलिया कराम के हाँ ये पाई जाती हैं। और शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की वो कोई भी आप किताब उठा लें उनका ये खुलासा इवन आप कोई तसव्वुफ की किताब उठा लें रियाजुस सालहीन से लेकर कीमियाए सादत तक और कोई किताब उठा लें पहला बाब होता है बाबुन निया अल्लाहु अकबर बाबुल इखलास अल इखलास फिन निया। ठीक तो औलिया कराम पहले हमारे अंदर ये बात डालना चाहते हैं लोगों लिल्लाहियत को अपना लो। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मोहब्बत रसूल की जहाँ पर चूँकि बात हुई है प्रोफेसर साहब क़िबला ने की और चूँकि अभी तो शहर लाहौर वालों ने इफ्तार किया है अभी कराची वाले हमारे बाकी हैं उनमें वक्त है और भी जो हमारे इर्द गिर्द के अहबाब हैं तो हम चाहेंगे कि जहाँ पर बात मोहब्बत रसूल की हुई है वहीं पर हम अपने क़ुलूब अज़हान को मुअत्तर आका करीम अलैहिस्सलाम के ज़िक्र से किया जाए और माहौल को पाकीज़ा किया जाए फ़िज़ा को मुअत्तर किया जाए। अलहाज रफ़ीक ज़िया क़ादरी साहब से हम गुजारिश करेंगे मारूफ कलाम अपना जो आपका और उसको ज़रा भरपूर अंदाज में आप ज़रा पेश कीजिएगा बिस्मिल्लाह। हस्ती का कुछ वजूद न था आपके बगैर खुशबू से बेखबर थी हवा
आपके बगैर, मैं आपके बगैर किसी काम का नहीं, कोई नहीं हुजूर मेरा आपके बगैर, हुजूर मेरी तो सारी बहार आप से है, मैं बेकरार था मेरा करार आपसे है, हुजूर मेरे तो सारी आपसे है, मेरी तो हस्ती ही क्या है, मेरे गरीब नवाज मेरी तो हस्ती ही क्या है, मेरे गरीब नवाज जो मिल रहा है मुझे सारा प्यार आपसे है, जो मिल रहा है मुझे सारा प्यार आपसे है। इस महीने को एक बहुत बड़ी निस्बत और भी हासिल है सईदा, उस हवाले से एक बहुत खूबसूरत एक नया शेर कोहिनूर की सारी टीम को मुबारकबाद पेश करता हूँ। ये शेर बहुत खूबसूरत है, ताज शाही से बढ़कर गदाई जहरा की है, ताज शाही से बढ़कर गदाई जहरा की ये सिलसिला भी मेरा बरकरार आपसे है, ये सिलसिला भी मेरा बरकरार आप से है। मैं इस यकीन से जिंदा हूँ आप मेरे हैं, मैं इस यकीन से जिंदा हूँ आप मेरे हैं, मेरी हयात का दारो मदार आपसे है, मैं बेकरार था
मैं बेकरार था, मेरा करार आप से है हुजूर मेरी। मोहब्बतों का सिला ऐसे कौन दे ऐसे कौन देता है सुनहरी जानियों में यारगार आपसे है अर्ज़े मदीना कहाँ मेरी हस्ती मैं के बेवकूफ़ों बेमाया हूँ मैं के बेवकूफ़ों बेमाया हूँ तेरी महफ़िल में चलाया हूँ कहाँ अर्ज़े मदीना कहाँ ये हाजरी का सबब बार बार आपसे है। खूबसूरत कलाम पेश कर रहे थे मोहतरम रफीक ज़िया क़ादरी साहब, और चूँकि जब आप ये कलाम पेश करते हैं और ख़ास तौर पे जो है वो जब कुछ कैफियत ऐसी बन जाती हैं तो फिर रोकना मुश्किल हो जाता है। अल्लाह करीम आपकी मोहब्बतों को सलामत रखे जी। खूबसूरत कलाम पेश किया। हमारी आज की नशरियात का वक्त बस अपने अख्तिताम के जाने पहुंच चुका है और बस कुछ ही देर के बाद शहर कराची वाले इंशाल्लाह अपना पहला रोज़ा जो है वो इफ्तार करेंगे। मैं आखिर में शुक्रिया अदा करना चाहूँगा अपने तमाम मेहमानों का। प्रोफेसर अहमद ताहिर साहब तशरीफ़ लाए, आपका बहुत शुक्रिया। प्रोफेसर साहब इंशाल्लाह आपको याद करते रहेंगे, यकीनन आप हमारे प्रोग्राम का हिस्सा बनेंगे। अल्लामा हसन रज़ा साहब तशरीफ़ लाए, खूबसूरत अंदाज में आपने गुफ्तगू फरमाई। परवरदिगार आलम आपकी भी इस काविश को अपनी बारगाह मुकद्दस में कबूल फरमाए और हम सबको तौफीक अमल मालिक कायनात अता फरमाए। रफ़ीक ज़िया साहब तो हमारी टीम का हिस्सा हैं, हमारी फैमिली का हिस्सा हैं, हमारा घर है माशाल्लाह। यकीनन जिस तरह आपने कहा, अल्लाह करीम आप सब की मोहब्बतों को सलामत रखे। अपने मेज़बान अबू बकर सुल्तानी को, कोहिनूर टीवी की पूरी टीम को इजाज़त दीजिएगा। दुआ में याद रखिएगा। आपसे कल मुलाकात होगी इंशाल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।